भारत के लोग कितने जुगाड़ू और होशियार हैं इसके बारे में हमें आपको बताने की जरूरत नहीं। यहाँ पर आपको कई लोग ऐसे मिल जाएंगे जो बेहद मामूली चीजों में भी कुछ अनोखा खोज लेते हैं। अब वॉशिंग मशीन को ही ले लीजिए। दुनिया में वॉशिंग मशीन के कई ब्रांड्स मौजूद हैं, पर कितने लोगों ने ये सोचा होगा कि वो दुनिया की सबसे छोटी वॉशिंग मशीन बनाएंगे। पर एक भारतीय ने सोचा और कर दिखाया। इस वजह से इस व्यक्ति का नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी दर्ज हो चुका है। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड ने अपने आधिकारिक इंस्टाग्राम अकाउंट पर हाल ही में एक वीडियो पोस्ट किया है जो आंध्र प्रदेश के साई तिरुमलेनिधि का है। इस वीडियो में वो दुनिया की सबसे छोटी वॉशिंग मशीन बनाते नजर आ रहा है। युवक ने जो वॉशिंग मशीन बनाई है वो इंसान के हाथ से भी छोटी है, पर काम वैसा ही करती है जैसे बाकी की वॉशिंग मशीनें करती हैं।